जिनको बहुत अधिक कफ कोल्ड रहता है, बार बार नाक बंद हो जाते हैं, थोड़ी सी ठंडी हवा चली कि उनकी हालत खराब हो जाती है। अभी ऋतु परिवर्तन हो रहा है, ठंड का आगाज हो गया है। जिनकी कफ की प्रकृति है उनके नाक बंद होंगे, उनके गले रुधेंगे, उनके फेफड़े सिकुड़ने लगते हैं। दूध में शिलाजीत, हल्दी, केसर, च्यवनप्राश हम बताते हैं। दूध में कफ कोल्ड वालों को अकेला दूध नहीं पीना चाहिए, उससे कफ बढ़ जाता है। जिनको कफ है उनको छोटी पीपल, दूध में हल्दी, शिलाजीत, केसर, च्यवनप्राश। जिनको वात है तो दूध में हल्दी और उबाल करके और लाक्षादि गुग्गल, हड्डियां फौलादी हो जाती हैं। कपालभाति, अनुलोम विलोम लगातार कीजिए। रोग कितना ही गहरा क्यों ना हो, आपको योग पूरा करना है। आयुर्वेद की जड़ी बूटियां, वनस्पतियां, जीवनदायिनी औषधियां, परंपरागत ट्रेडिशनल औषधि भी आपको देते हैं और रिसर्च एंड एविडेंस बेस्ड साइंटिफिक मेडिकेशन भी आपको उपलब्ध कर